तो गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमने अपना सेटअप एक्सपेंड करना है, तो आज हमने उसी पे काम करना था। तो सबसे पहले मैंने छत की सफाई करनी थी क्योंकि बहुत गंदी हो गई थी। तो सफाई करने के बाद हम पिंजरा लेने निकल गए। तो पिंजरा लाने के बाद इसकी फ़ाइनल लुक आपके सामने है। तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं कि कैसा लगा पिंजरा आपको और कितने का होगा। और हमने पिंजरा ऐसी जगह सेट किया ताकि हमारे परिंदों को धूप भी लगती रहे और ताकि ये गर्म रहें। और उसके बाद मैं बाज़ार जाकर इनके लिए ट्रे लेके आया खाने के लिए, और इनके लिए टोकरे लेके आया ताकि हमारे सेटअप पे लड़ ना पाए। आपस में बहुत लड़ते हैं, आपको पता है। और फिर हमने अपने पिंजरे के ऊपर शीट चढ़ाई ताकि सर्दी से बचे रहें। और आपको मैंने जैसे बताया था, हम अपने सेटअप के लिए और भी परिंदे लेकर आ रहे हैं। तो अगर आपको जानना है हम अपने सेटअप के लिए कौन से परिंदे लाए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।